वालेकुम नाजरीन मैं सैदा ज़ाहरा आबदी आपकी मेज़बान आज आपकी ख़िदमत में जिगर मुरादाबादी और उनका नातिया मुशायरे में शिरकत का अहवाल बताऊंगी तो हुआ यूँ कि अजमेर शरीफ में एक बहुत बड़ा नातिया मुशायरा रखा गया था और ये वहाँ के बड़े लोगों ने रखा था जो कि अदब की दुनिया से वाबस्ता थे अदब और साथ में दीनी लोग भी थे इसमें अब सवाल ये पैदा हुआ इनके सामने कि जिगर को कैसे नातिया मुशायरे में बुलाया जाए क्योंकि उनकी शराब नोशी ज़माने पर आश्कार थी और नातिया मुशायरे में उनकी शिरकत मुमकिन नहीं नज़र आ रही थी अगर फहरिस्त में उनका नाम ना रखा जाता तो फिर मुशायरा ही क्या हुआ जिसमें जिगर शरीक ना हो अब मुशायरे के मनतज़म में इख्तलाफ हो गया कुछ इस हक़ में थे कि उन्हें बुलाया जाए कुछ उनके ख़िलाफ़ थे कि बिल्कुल ना बुलाया जाए बड़े बड़े शयूख और आरिफ बिल्लाह उनकी शराब नोशी के बावजूद उनसे मोहब्बत करते थे उन्हें गुनाहगार समझते थे लेकिन साथ में लायक असलाह भी समझते थे शरीयत के सख्ती से पाबंद उलमा हजरात भी उनसे नफरत करने के बजाय अफसोस करते थे कि हाय कैसा अच्छा आदमी कैसी बुराई का शिकार है अवाम के लिए वह एक अच्छे शायर थे लेकिन थे शराबी तमाम रियायतों के बावजूद हजरात और अवाम भी ये इजाज़त नहीं दे सकते थे कि वह नातिया मुशायरे में शरीक हों आखिरकार बहुत हिम्मत करके आ, मुशायरे के मुंतजमीन ने एक बहुत जरूरतमंदाना फ़ैसला किया कि जिगर को बुलाया जाएगा मुशायरे में और उनसे नात पढ़वाई जाएगी अब जिगर के पास आए लोग और कहा कि नातिया मुशायरे में शरीक होना है और आपको अपनी नात पढ़नी है जिगर रोने लगे नहीं नहीं मैं गुनाहगार, मैं सियाकार, मैं रिंद मैं बदबخت और नातिया मुशायरा नहीं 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 वापस जाओ उनके तो आंखों से आंसुओं की झड़ी लग गई और होठों पर इनकार था नातिया मुशायरे के जो रूह रवा थे नातिया शायर हमीद सिद्दीकी ने उनको आमादा करना चाहा लेकिन वो नहीं माने फिर उनके एक और मुरबी नवाब अली हसन ताहिर ने कोशिश की वो भी किसी सूरत से तैयार नहीं हुए उनके कहने से भी बिल आखिर ये लोग असगर गोंडवी के पास पहुंचे क्योंकि असगर गोंडवी के आगे वो चू चरा नहीं करते थे जब असगर गोंडवी का हुक्म आया तो फिर उन्होंने शराब की बोतल छुपा दी अपने सराने रखी हुई और दोस्तों से कह दिया कि उनके सामने शराब का नाम तक ना लिया जाए और हो ये रहा था कि नात लिखने बैठते थे और लिखते थे गजल, फिर बड़ी कई दिन तक कोशिश करते रहे बिलाखिर एक दिन ऐसा हुआ कि नात का पहला मतला मौज़ू हो गया और पहला मतला क्या मौज़ू हुआ बस समझ लीजिए कि बारिशें अनवार हो गई नात मुकम्मल हुई तो जिगर ने सजद शुक्र अदा किया मुशायरे के लिए वो उस दिन ऐसे रवाना हुए जैसे हज को जा रहे हों और दुनिया की सारी कायनात की दौलत उनकी झोली में हो जैसे आज उन्हें शोहरत की शदरतुलमनतहा तक पहुंचना हो उन्होंने कई दिन से शराब नहीं पी थी लेकिन हल्क को तो फिर भी खुशक नहीं था उधर ये हाल था कि मुशायरे आ के बाहर शहर के चौराहों पर एहतजाजी पोस्टर लग गए थे कि एक शराबी से नाप क्यों पढ़वाई जा रही है लोग बिफरे हुए थे और ये अंदेशा था कि जिगर को नुकसान न पहुंचा दिया जाए ये भी ख़तरा था कि लोग स्टेशन पर जमा होकर नारेबाजी करने लगे इन तमाम हालात को देखते हुए मुशायरे के मुंतज़म ने उनकी आमद को खुफिया रखा और जिस दिन वो मुशारा था वो उसी दिन उनको खुफिया तरीके से बुलवाया गया अब हुआ यूँ कि जब वो हो गया यानी मुशायरा बिल्कुल मौजू हो गया तो फिर वो शुरू करने के लिए जब स्टेज पर आए तो होटिंग होने लगी और बहुत ज़्यादा हुटिंग होने लगी जब हुटिंग होने लगी तो फिर उन्होंने कहा कि देखो क्या चाहते हो तुम लोग क्या मैं नहीं पढ़ूँ और आप ये सोचिए कि आप लोग मुझे हूट कर रहे हैं या नाते रसूल पाक को नाज़ुबिल्ला जिसके पढ़ने की शादत मुझे आज मिलने वाली है और आप सुनने की शहादत से महरूम होना चाहते हैं बस आवाम के शोर को सुन गया और जिगर मुरादाबादी के दिल से एक सदा निकली एक रिंद है और मिधत सुल्तान मदीना हाँ कोई नज़र कोई नज़र रहमत सुल्तान मदीना अब ज, जो जहाँ था सामे वो वहीं साकित हो गया ऐसा मालूम होता था जैसे उनकी ज़बान से शेर अदा होते हुए कबूलियत का परवाना अदा हो रहा था नात क्या थी गुनाहगार के दिल से निकली हुई आह थी ख्वाहिश पनाह थी आँसुओं की सबील थी बख्शिश का खजीना थी वो रो रहे थे सबको रुला रहे थे सामीन के दिल नरम हो गए थे इख्तलाफ ख़त्म हो गया था जब रहमत दुआलम का कसीदा पढ़ा जाए तो भला गुस्से की खेती क्यों कर हरी रहती ये ना तो शख़्स ने नहीं कही इससे कहलवाई गई मुशायरे के बाद सबकी ज़बान पर यही बात थी वो उनकी ज़िंदगी की यादगार नात थी एक रिंद है और मिधत सुल्तान मदीना हाँ कोई नज़र रहमत सुल्तान मदीना दामान नज़र तंग वो फ़रावानी ये जलवा दामान नज़र तंग वो फ़रावानी ये जलवा ए तल अत हक तल अत सुल्तान मदीना ए के मदीना तेरी गलियों के तसदुक तू खुल्द है तू जन्नत सुल्तान मदीना इस तरह के हर सांस को मसरूफ़ इबादत देखूं मैं दरे दौलत सुल्तान मदीना एक नंग नंग गम इश्क भी है मुंतज़िर दीद सबके तेरे सूरत सुल्तान मदीना कौन का गम याद खुदा और शफात दौलत है यही दौलत सुल्तान मदीना ज़ाहिर में गरीबुल ग़ुराबा फिर भी ये आलम शाहों शाहों से सेवा सितवत सुलतान मदीना इस उम्मत से नमू फ़ेर खुदाया नाजुक है बहुत गैरत सुल्तान मदीना कुछ हमको नहीं काम जिगर और किसी से काफ़ी है बस एक नस्बत सुल्तान मदीना ये नात जब मैंने पढ़ी थी मेरी खुद आंखों से आंसू रवा हो गए थे अल्लाह जो है ना बहुत अज़ीम है बहुत करीम है वो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है हमें कुछ हक़ नहीं पहुंचता हम किसी को गुनहगार कहें खताकार कहें अभी मैंने एक पोस्ट डाली है एक शराबी और मस्जिद में उसकी आमद वो वो शराबी था वो घुस रहा था मस्जिद में और उसे तीन अफ़राद वहाँ के मौजूद जो थे उसको कबूल करने को तैयार नहीं था कह रहे थे तुम शराबी हो निकल जाओ वो लड़ने लगा हाथ चला चला के इतने में एक जो वहाँ के मौलवी साहब थे आफरीन है मेरा सलाम है उनको वो आए और उन्होंने उसको अपने बाजुओं में समेट लिया उसकी आरजू सुनी उसको ले गए उसे वज़ू करने का तरीक़ा बताया करवाया ख़ुद अपनी निगरानी में उसके बाद लाए क्योंकि वो चीख रहा था ना कि मुझे नमाज़ जमात के साथ पढ़नी और मस्जिद के लोग कह रहे थे वो तो नमाज़ हो चुकी है जमात के साथ वो आए मौलवी साहब उसको लिए हुए वज़ू के बाद उन्होंने नमाज पढ़ी और दो रकत नमाज की तकबीर बांध के फिर उसके बाद उन्होंने नमाज़ पढ़ी उसके साथ शुरू की और वो पीछे खड़ा था पढ़ रहा था यानी ये जमात थी मौलवी साहब वो थे मौलवी साहब थे वो पीछे जमात थी उसे अकेले केल, अकेले बंदेगी पहली रकत पूरी हुई दूसरी रकत के पहले सजदे में वो शराबी खुदा के घर चला गया खुदा के घर से खुदा के घर चला गया आप देखिए जरा क्या इंसान क्या सोचता है हम कुछ भी नहीं सोच सकते हैं कि ये शख़्स किस हा इस हाल पे क्यों कर है बस अल्लाह पे छोड़ देना चाहिए जिगर मुरादाबादी के रूह परवर आलम अपने उसमें जवार रहमत में जगह दे उनको और उसके बाद फिर वह हज को भी गए थे मैं हज का अहवाल फिर दूसरी पोस्ट में दूंगी वह आखिर दावाना अलहदिल्लाबीन वसला तो वसलाम खैरमसली वाल तयबी ताहिर अपनी मेज़बान को इजाज़त दीजिए खुदा हाफ़मान